गाइस वेलकम टू बैक न्यू वीडियो और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो देख सकते हो हमारे सामने रखा है भाई एक पार्सल, जिसको हमने यहाँ से खोल दिया। तो आपको भी दिखाएंगे भाई इस पार्सल में हमने क्या मंगाया है। तो देख सकते हैं, इसको साइड करो और ये हम देख सकते हो आप लोग, हमने मंगाया है एक KM201200 भाई। ये रहा हमारा मॉडल, इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। तो देख सकते हो दोस्तों, जब तक हम इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों ये हमारा आया है कीबोर्ड जेब्रोनिक्स का। तो काफ़ी भाई दोस्तों बढ़िया है, मतलब मैंने इसको काफ़ी इसकी रेटिंग देखी थी और आपको चाहिए होगा तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। इसको करते हैं अनबॉक्स और ये इसको रखते हैं भाई साइड में। और ये रहा हमारा कीबोर्ड। भाई कीबोर्ड की क्वालिटी एकदम बढ़िया है, देख सकते हो आप लोग, जेब्रोनिक्स का है और बहुत ही लाइट वेट है बढ़िया तरीके से। बहुत ही इसकी दो साइड में क्लिप है, इसको ओपन कर सकते, देख सकते हो दोस्तों। ये हमने जेब्रोनिक्स का इसको हमने मंगाया, ऑर्डर किया है और ये हमें भाई थोड़ा क्या बताएं आपको, थोड़ा महंगा ही पड़ गया है। तो ये हमें 374 रुपये का पड़ा है वैसे मात्र। वैसे इसकी क्वालिटी बहुत बढ़िया है। इसमें एडिशनल बटन भी दे रखी है, ये सिंबल डॉलर की देख सकते हो आप लोग। ये हमारी ये डॉलर की मतलब की दे रखी है एक्स्ट्रा। तो दोस्तों कीबोर्ड कुछ ऐसा आया है, मुझे बहुत बढ़िया लगा और इसको हम फ़ोन में कनेक्ट करके चलाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। धन्यवाद।